बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ नाजरीन, ताज़ा तरीन वेदर रिपोर्ट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगले 5 रोज़ के दौरान मुल्क के बलाई और वस्ती इलाकों में वक्फे वक्फे से गरज चमक और आंधी के साथ बारिशों के इम्कानात हैं। रमज़ान उल मुबारक के इख्तिताम और ईद उल मुबारक के दौरान मुल्क में अक्सर मकामात पर रोज़ाना की बुनियाद पर बादल, गरज चमक और बारिश के इम्कानात हैं। इस दौरान चंद एक मकामात पर यालाबारी और तेज़ आंधी रफ्तार 70 से 90 किलोमीटर फी घंटा रिकॉर्ड की जा सकती है। तफसीलात के मुताबिक मगरबी हवाओं का एक सिलसिला इस वक्त अफगानिस्तान पाकिस्तान बॉर्डर पर मौजूद है, जिससे बहरा अरब से नमी वाली हवाओं की मदद हासिल है। बारिशों का हालिया सिलसिला वक्फे वक्फे से इतवार तक जारी रहने का इम्कान है। पंजाब में लाहौर, गुजरावाला, खिता पोठोहार, सियालकोट रीजन, इस्लामाबाद और रावलपिंडी डिवीजन, जेहलम, चकवाल, सरगोदा, भक्कर, मंडी बहाउद्दीन, हाफिजाबाद, गुजरात और मियांवाली में 12 से 16 मई के दौरान अक्सर मकामात पर गरज चमक और आंधी के साथ मोतदिल से तेज़ बारिश के इम्कानात हैं। बारिश का दायरा कार वसी और रोज़ाना की बुनियाद पर होगा, जबकि 13 मई के बाद से बारिशों के तसलसल में तेज़ी आने का इम्कान है। इस दौरान वस्ती और जनूबी मगरबी पंजाब में भी कई मकामात पर गरज चमक के साथ बादल तश्कील पाने का इम्कान है, जिससे राजनपुर, डेरा गाजी खान, मुजफ्फरगढ़, लिया, झंग, फैसलाबाद, साहिवाल, मुल्तान के अक्सर अजला में गरज चमक और आंधी के साथ दरमियानी और कुछ जगहों पर तेज़ बारिश के इम्कानात हैं। बहावलनगर, बहावलपुर और रहीम यार खां के ज़िला में ईद के दिनों में गरज चमक और आंधी के साथ हल्की से दरमियानी बारिश के इम्कानात हैं। बलोचिस्तान और सिंध में ईद उल मुबारक के दौरान कोयटा, जूब, सिब्बी, कोहलू, ज़ियारत, बरुनाई, चमन, सखर, शहीद बेनज़ीराबाद, दादू, हैदराबाद, लाड़काना और जैकबाबाद में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है। इस दौरान कोह सुलेमान के पहाड़ी सिलसिले पर रोज़ाना की बुनियादों पर डेवलपमेंट तश्कील पाने का इम्कान है, जिससे वहां गरज चमक के साथ बारिशें होती रहेंगी। मुतवक्का बारिशों और आंधी के पेश नज़र किसान हजरात फसलों का ख्याल कर लें, क्योंकि कुछ मकामात पर ताकतवर बादल तश्कील पा जाने के सबब तेज़ बारिश या लाबारी के खदशात भी मौजूद हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अक्सर अजला शमाल ता जनूब में अगले 5 रोज़ के दौरान अच्छी बारिशों की तवक्को है, जिससे दर्जा हरारत मामूल से कम रहने का इम्कान है। पेशावर, मर्दान, सवाबी, चारसदा, कोहाट, बन्नू, लकी मरवत और डेरा इस्माइल खां समेत वस्ती और जनूबी अजला में भी कहीं कहीं तेज़ आंधी और शदीद गरज चमक के साथ हल्की से मुतदिल बारिश के इम्कानात हैं। कश्मीर के तमाम अजला शमाल ता जनूब अगले 5 रोज़ के दौरान वक्फे वक्फे से गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात हैं। मुजफ्फराबाद, बटियां बाला, कोटली, रावलाकोट, श्रीनगर, शोपियां, कठवा, जम्मू, बारामूला, पूंछ और मीरपुर के अजला शामिल हैं। अजीज़ नाज़रीन, वीडियो को लाइक और अपने दूसरे दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि वो भी मौसमी हालात से बाखबर रह सकें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।